नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल में। आज हम आपकी सेहत से जुड़ी हुई एक और जानकारी लेकर आ रहे हैं। तो आज आपको बताते हैं कि खांसी से निजात पाने का आयुर्वेदिक उपाय, जिसे आप अपने घर पर स्वयं ही बना सकते हैं। तो सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को, जिससे कि आपको नए वीडियोस के अपडेट सबसे पहले मिलेंगे। और इस वीडियो को लाइक करके आप अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। तो आपको बताते हैं खांसी से संबंधित कुछ बातें। खांसी जो है वो सांस की नली के ऊपरी हिस्से को प्रभावित करती है। बहुत से लोगों को गले में पानी जैसा पदार्थ नीचे की तरफ बहता महसूस होता है और गले में दर्द होने लगता है, आवाज बदलने लगती है, सांस फूलने लगती है। जब खांसी अधिक बढ़ जाती है तो खांसी के साथ खून की समस्या भी देखने को मिलती है। जो खांसी कभी कभी होती है उसे चिकित्सा शास्त्र में सामान्य कहा जाता है। इससे खांसी के जरिए शरीर के विषैले तत्व बाहर निकलते हैं। आपको बता दें, अगर आपकी खांसी बढ़ने लग जाए तो इसका तुरंत इलाज करें। एक नेचुरल दवा है जो सभी प्रकार के इन्फेक्शन को जड़ से खत्म करती है, आपके खून को साफ करती है और आपके मुंह के अंदर के सारे कीटाणुओं को भी नष्ट करती है। बड़ी बड़ी कंपनियों में टूथपेस्ट और माउथ क्लीनर में लौंग का इस्तेमाल किया जाता है और बाजार में उपलब्ध दवाइयों में भी लौंग होता है, क्योंकि ये कंपनियां लौंग के अनगिनत फायदों से वाकिफ हैं। इसीलिए आपको बताते हैं कि अगर आप 1 कप पानी में 4 लौंग डालकर अच्छी तरह से उबालें, जब तक कि पानी का कलर हल्का सा चेंज ना हो जाए। पानी को गैस पर से उतारें और उसके बाद इसे हल्का सा ठंडा होने दें। जब ये पीने लायक हो जाए तो उसमें से लौंग को निकाल दें और इस पानी का सेवन सुबह और शाम चाय की तरह कर सकते हैं। इससे आपकी खांसी बिल्कुल खत्म हो जाएगी। किसी भी तरह का अगर आपको इन्फेक्शन है तो उसे दूर करने में भी मदद करेगा। आपको बता दें कि अगर आप हल्दी का सेवन करते हैं तो हल्दी भी कीटाणुओं से लड़ती है और शरीर में घाव को जल्दी भरती है। हल्दी में एंटीबायोटिक गुण होते हैं जो कि हमारे खून को भी साफ करते हैं। साथ ही शहद में भी एंटीबायोटिक गुण होते हैं। अगर खांसी के कारण गला छिल गया है तो उसे जल्दी ठीक करने के लिए आपको शहद का इस्तेमाल करना चाहिए। तो आइए आपको बताते हैं किसी का नुस्खा। एक छोटे चम्मच का हल्दी ले ले, 1/4 और इसमें उतना ही घी मिला दें। अब इन दोनों को अच्छे से मिलाएं और इसमें 1 चुटकी नमक डालें और 1 चम्मच शहद मिला दें। इसे अच्छे से मिला दें। इसके बाद इसका सेवन आपको 3 से 4 दिनों तक करना है। रात को सोने से पहले आपको इसका सेवन करना है और इसके बाद आपको पानी नहीं पीना है। अगर आप अपना मुंह साफ करना चाहते हैं, कुल्ला करना चाहते हैं तो कर लीजिए, लेकिन पानी पीना नहीं है। हाँ, आप आधे घंटे के बाद पानी पी सकते हैं। तो इस तरह से आप अपनी खांसी का इलाज घर पर ही कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको लगे कि खांसी इसके बाद भी ठीक नहीं हो रही है तो डॉक्टर को दिखाएं और इसका पूरी तरह से चेकअप करवाएं। तो दोस्तों, सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर जरूर करें।